जहिन साथियों मैं सनी आनंद अपने इस यूटिब चैनल जिसका नाम है सनी शनातनी विशारों का शंगम पर आपका श्वागत करता हूँ पित्रों आज के इस कड़ी में मैं एक ऐसी कविता को सुना हूँगा जो सायद बरतमान में दुनिया की सबसे प्रचलित बीर रस की कविताओं में सामिल है और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप इस कविता को कभी न कभी अवश्य सुने होंगे परन्तु इसके पीछे की कहानी जो है वो बड़ा ही दिलजस्प है आप मैं सिभूतकम लोगों को पता होगा कि मैं जो कविता सुनाने जा रहा हूँ इसका वास्तवी के रचनाकार कौन है इंटरनेट वगैरा पे काफी ब्रामक परचार किया गया है कि इस कविता को महान कभी डॉक्टर हरी बंशराय बच्चन जी ने लिखाये और कथा कथित भिगभी अमिता बच्चन जी ने भी अपने एक सो के विशी में इसे अपने पितासरी की कविता कहके इसका गुडगान भी किया था और इसका भीमोचन भी किया था आप समझ सकते हैं इसकी पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है परन्तो वास्तविक्ता आप समझेंगे थोड़ा सा अन्वेशर करेंगे इतिहास को ले करके रचनाकारों को ले करके लेखन सैली को ले करके तो आप पाएंगे कि ये हरबन्सराय भच्चन जी की कविता है ही नहीं वास्तों में ये कविता है शोहन लाग दिवेदी जी की अब आप लोग मेरा इसारा भी समझ गए होंगे मैं बात कर रहा हूं लहरों से डर कर नौका कभी पार नहीं होती नाम की सिर्शक की कविता की मित्रों ये कविता अपने आप में ایک ऐसा तरतम में लिए हुए है कि यदि आप इसे ध्यान से किबल सुन लें और मैं इदावे के साथ किया सकता हूँ कि आप सुने भी होंगे तो सबसे पहले आपको अपने देहे के परती एक कागरता का एक सरोतकृष्ट भाव मन में उद्गारित होता हुआ महसूस होगा तो चलिए कविता को शुरू करते हैं भाव भक्ष को भी पकड़ियेगा मैं ले को अपने अनुसार बक्त करने की कोशिस करता हूँ तन्यवाद किर्पया गोर फर्माईए लहरों से डर कर नौका कभी पार नहीं होती कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती नन्ही चीटी जब दाना लेकर चलती है चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना खरता है महनत उसकी बेकार हर बार नहीं होती क्योंकि कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती डुकिया सिंधु में गोता खोर लगाता है जा जाकर खाली हाथ लोट कराता है मिलते नमोती सहज ही गहरे पानी में बढ़ता दूना विश्वास इसी हैरानी में मुठे उसकी खाली हर बार नहीं होती क्योंकि कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती अशफलता अशफलता एक चुनोती है इसे स्विकार करो क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो जब तक न सफल हो नीद चैन की त्यागो तुम संघर्षों का मैदान छोड मत भागो तुम कुछ किये बिना यूहीं जैजैकार नहीं होती क्योंकि कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती क्योंकि कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती झाल झाल